औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम आपको कालाबाग तहसील ईसा खैल ज़िला मियाँ वाली के मनाज़िर दिखा रहे हैं। शदीद बारिश के बायस नदी नालों में तग़यानी आ चुकी है। पहाड़ से आने वाले नाले हैं वो बिफर चुके हैं और पानी जो है वो कालाबाग शहर में दाखिल हो चुका है। ये इस वक्त कालाबाग मेन बाज़ार का मंज़र है, जहाँ पर अक्सर दुकानों में पानी दाखिल हो चुका है और दुकानदारों का शदीद नुकसान हो रहा है। इलाका मकीनों का कहना है कि इस बारिश से उनके घरों को और दुकानों को शदीद नुकसान पहुँचा है और वो इस वक्त शदीद मुश्किलात का शिकार हैं।